तो बोट का 2 इन 1 केबल और यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 इन 1 केबल मुझे पड़ी है सिर्फ 145 रुपीज़ में। साथ में 50 रुपीज़ का अमेज़न से कैशबैक भी मिला है। 2 इन 1 केबल टाइप सी और माइक्रो यूएसबी दोनों है इसमें और ये बोट की तरफ से है। 2 साल की वारंटी आती है। काफ़ी अच्छा मैं खोल के दिखाता हूँ। तो यहाँ आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की है और ये काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पे 2 केबल दी हुई हैं। ऊपर वाला टाइप सी है और नीचे वाला जो है माइक्रो यूएसबी है। तो आपको एक ही केबल में 2 अलग-अलग स्मार्टफ़ोन आप लगा सकते हैं। जिस तरह से ये खुल गया है। नीचे वाला ये माइक्रो यूएसबी है, ऊपर वाला टाइप सी है। कनेक्टर दिया हुआ है। कुछ इस तरह की ब्रेडेड केबल है, काफ़ी अच्छा है और ये 1.5 सेंटीमीटर लॉन्ग है। तो आप इसको ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा क्वालिटी के साथ है ये। इसके साथ इसकी बोट की 2 साल की वारंटी मिलेगी और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी वारंटी कार्ड इसी में है। आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कस्टमर केयर को। और तो कुछ नहीं है दोस्तों, बस इतना ही है।